39, single mother, छाती पे 2 तिल। वासु, seriously? What? ये डेटिंग ऐप का प्रोफाइल है वासु, FIR रिपोर्ट थोड़ी है। हाँ तो आई एम नॉट लाइंग ना, इट इज देयर। और कोई तो ढूंढने निकलेगा। Just dump all this honesty का baggage and let your brother make your profile. नो चांस। तू छोड़ दे, मैं देख लूंगी। Oh shit, calendar email. Video call at 10 PM with मार बाबा। यार ये माँ है एक स्कूल की प्रिंसिपल। यार ये दोनों आई डोंट नो अपने क्रूज पे क्या पोस्ट रिटायरमेंट प्लान बना रहे हैं। सिर्फ बेंगलुरु शिफ्ट ना हो जाए। वासु, सुबह सुबह ऐसी अशुभ बातें ना किया कर। Shut up. दिखते 10 बजे हाल। अच्छा अकू, गायत्री को मेरे और ध्रुव के बारे में कुछ मत बताना, ओके? आई एम जस्ट नॉट रेडी येट। Don't worry, sis. I got you. I got you. तू बैठ जा। इस औरत को गौर से देखिए, मॉडर्न भारतीय नारी, पति का घर छोड़ा, माँ बाप को कोई खबर नहीं है, सेक्स की खोज में निकली है। Shut up. Bio. A mature woman who knows exactly what she wants, and that is fun with a capital F. Dude, I sound like a freaking cougar. Shit! Pradeep भैया. He's in Bangalore. He wants to meet tonight. यार अकू, प्रदीप भैया इज नॉट माई सीन यार। और वैसे भी आज ऑफिस में सात्विक के साथ कोई वर्कशॉप है, इट्स गोना गो लेट। आई डोंट नो व्हाट टाइम आई एम गोना गेट डन। तो तू देख ले। हाँ, तू छोड़ना। वैसे भी मुझे भी ऑफिस जाना है। आज की वाइब्स just fucked up. डोंट फॉरगेट टुनाइट एट 10 PM. Yeah. भाई जिंदगी बर्बाद है भाई। अगर जिंदगी में प्यार था ना, सब बकवास लगता है। और ऊपर से अगर सेक्स भी ना हो। भाई अखिल, तेरे भाभी का ना अफेयर चल रहा है। What the fuck? जूही भाभी? Really? किससे? गॉड से। दिन भर पूजा पाठ। आई एम इन अ थ्रीसम विद द गॉड। मैं शादी मत करियो, शादी मत करियो। शादी के पहले 6 बार सेक्स किया था मैंने। 7वीं बार बस होते होते रह गया था। और शादी के बाद भी उतनी ही बार किया होगा। कुछ बड़ा कांड करते हैं। भैया 6 पॉइंट्स ऑलरेडी पी चुके हैं, 2 और पी लेंगे, हो गया ना बड़ा कांड। 10 पॉइंट तो मैं सुबह मुंह में निकाल देता हूँ। 6 पॉइंट। कितना 6 पॉइंट है। मशरूम। मैजिक मशरूम कहाँ से लाए? ऐसा हो जाएगा भाई मंगवा भाई। मैडम कम हियर। अरे भैया एंजॉय। प्रदीप भैया को मैजिक मशरूम चाहिए। थोड़ी सी। आपको पता है कहाँ मिल सकती? अरे तुम मेरे साथ चल पूछ। बेस्ट है बेंगलुरु पैंचो। सब खत्म हो गया। ओ पैंचो। पाजी होया कि बताओ तो। पाजी ओ मेरे कुछ ना के। I expected better from you. ओ बंदे आग लगा देंगे मैनू। वो बंदे उठा लेंगे मैनू। वो अभी समझाना ना पैंचो। पाजी 1 मिनट बैठ जाओ, पहले बैठ जाओ। हाँ भाई भेजा है ना मैंने उनको देखने के लिए, है ना? भाई ओ गाइस देख लो बाहर कोई है। शांत हो जाओ पाजी, क्या आप टेंशन अभी बताओ कौन आग लगा देगा, किस चीज को आग लगा देगा? वो पता ना किसी समझाना ना पैंचो, समझाना है नो। अरे भाई कोई नहीं है बाहर। हाँ कोई नहीं है ना भाई? हाँ गांधी कोई है? कोई नहीं है, कोई नहीं है, कोई नहीं है। पाजी क्या आप चलो शाबाश बाहर जा। नहीं चल। पाजी चलो नहीं जाना। मैं रिक्वेस्ट। नहीं जाना पे। अरे पाजी बाहर चल के बात करते हैं, शांति से आइए। चलो पाजी एवरीथिंग इज गुड। Nobody's here. Anybody's here? No. क्या था ये?
आई थिंक दैट इनका भी ब्रेकअप हो गया है। ब्रेकअप नहीं, नशे ज़्यादा कर लिए हैं। सच में लेके जाओ इसको। वो कौन बंदे? अच्छा सुन, हाँ मरी जी शराब पाइए। पाजी माहौल मत सेट करो हैं। थोड़ा बता हुआ क्या है तो मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर दूं। मेरे एक बंदे तो माल को आज के फिर तो कौन से बंदे? पीड़े कदी गए ना पीरा रिंकू भैया। ना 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 चाचा वाली अरे वो बंदे टूट रहे थे मैंने कुटन लाई। तो पैंट जो हुई तो रिंकू भैया की यार नो फक भाई अब गजब चूतिए हो अखंड। आप फंसे, आप यहाँ आ गए हमारे घर पे हमें फंसा रहे। प्लीज पर भी ओ गल मजा पीरे ओ गल मजा पीरे ओ प्लीज मजा भाई समीर है हमारा छोटा सा गांधी है पाजी प्लीज मजा पीरे एक मिनट आज रात आप कमरे में लेटोगे है ना? कल प्लानिंग करेंगे फिर क्या होगा। हाँ यस ओनली वन नाइट वन नाइट यस वन नाइट फक What the fuck पाजी क्या कर रहे हो यार? मॉर्निंग बोनर नीड्स अटेंशन भी रे तो है ना टाइम ले रही ऐसी टट्टी एच मैं सोचा ऐथे कर ला। पाजी यार पाजी वॉशरूम ऑक्यूपाइड था तो वेट कर लेते यार आप। अगर मुंह तरह तो क्या मुंह भी देते आप? पाजी वैसे आप कुछ लगाते हो क्या तेल शेल साइज के लिए? मैं दोस्त के लिए पूछ रहा हूँ मैं। ना भी रे दिस इज नेचुरल जंक। स्वीट ऑलराइट सी यू पाजी डोंट लॉक द डोर, लॉक खराब हो गया है। थैंक यू। हैंग करना चाहता पैंचो, हैंग करना चाहता पैंचो, हैंग करना चाहता पैंचो। अगर सुबह तक ये भूसड़ा पप्पू नहीं निकला ना मैं इसकी जान ले लूंगा। वेकी ब्रोस के ये विकी जो स्पेशल चलो पिज्जा पीने दे पैक यार हम 10 मिनट में फ्रंट रो में बैठे होंगे। आई एम सो एक्साइटेड टू सी जावेद गुलजार साहब परफॉर्म। बोल मेरे मैं जरा जमुना पार्क तक जा रही हूं, बाइक लेने जा रही हूं, शाम में आऊंगा मोमोज ले आऊंगा। ओ हैं जी 5 बोतल डिलीवरी का 50। ओके नो वीरे पाजी ऑफर 6 बॉटल्स डिलीवरी फ्री, प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। ऐड वन मोर। I feel future with you 20% partner business is moving Pancho। क्या सीन क्या है इसका? यार सीन ऐसा कुछ है नहीं, मतलब वो थोड़ा पैरानॉइड हो गया है, बात चिल है। ओके और सच में क्या सीन? भाई सच में तो ऐसा सीन है कि कुछ लोग उसको कूटने के लिए ढूंढ रहे हैं तो वो भाग के यहाँ आ गए। Great, when you got him home. What a surprise. Excuse me? I'm saying it's great that you got him home. Good job. You blaming me for this? Oh, this isn't your fault. Is he not your friend? हाँ? Oh, actually, nothing is your fault, है ना? जो वो बाथरूम का टैप फिक्स कराना था, that's not your fault. चेयर फिक्स करानी थी, that's not your fault. रूम का लॉक नहीं हम क्या मैच द फॉलोइंग खेल रहे हैं? Match the following नहीं. I can make a list of all the things that you've been doing wrong and that are your fault। मैंने उसको अंदर नहीं बुलाया है। कहीं की बात कहीं भी करता है तू। अच्छा सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, लड़ाई मत करो और अभी सब लोग ऐसे अच्छे से बैठ गए तो बियर पी लेते हैं। मेरी बात हो चुकी है उससे यार, वो एक रात यहाँ पे रुकेगा फिर चला जाएगा यार। जस्ट रिलैक्स।